अस्सलाम वालेकुम। ये हमारे पास शिवा लाइट कॉर्वेट है। ये स्टार्ट नहीं हो रही थी, इसकी ना स्कूटी वाली लाइट ब्लिंक कर रही थी, फ्लैक्चुएट कर रही थी। और हमने इसका जो सारा कुछ चेक किया, बीसीएम चेक किया, ये लोग किट लगी हुई है ये भी चेक किया, और वो बीसीएम लगा हुआ ये लगा हुआ बीसीएम ये भी चेक किया खोल के। बाहर कंप्यूटर लगे हुए हैं वो भी खोल के हमने चेक किया। और इस स्क्रीन में ना एक कोड आ रहा था, शिफ्ट टू पार्किंग, मगर हमारा ड्राइवर ऑलरेडी पार्किंग में था, मगर इधर शो कर रहा था शिफ्ट टू पार्किंग। हमने ये खोल के सबका चेक किया, ये भी हमने खोल के चेक किया। इसके अंदर ना जो छोटे छोटे स्विच लगे हुए थे वो काम नहीं कर रहे थे, एक काम कर रहा था एक काम नहीं कर रहा था। वो हमने खोल के इसको सेट कर दिया, रिपेयर किया है। और शिफ्ट टू पार्किंग वाला कोड भी चला गया, और जो स्कूटी वाला था वो भी ऑटोमेटिक इसके काम करने से वो भी चला गया। और माशाल्लाह से हमारी गाड़ी अब देखें स्टार्ट है, ये हम आपके सामने स्टार्ट कर रहे हैं। हाँ ये देखो, ये स्कूटी की लाइट पहले बिल्कुल है ब्लिंक कर रही थी, फ्लैक्चुएट। अब आप भी ये गैप होगी, अब ओके है।